बात्या यास्र प्रभाव में कोणार्क अस्तरंगे वर्षा सांगक पवन बढ़ुवा बेले समुद्र अशांत रही। बात्या मुकाबला अस्तरंगे 30 जणिया ओड्राफ टीम पहुंची। पुरी जिलापाल समर्थ वर्मा अस्तरंग ब्लॉक केउट जंगा और उदयकणी बात्या आश्रयस्थल परिदर्शन कर उपकूलवर्ती लोकमानंकु स्थानांतर सहित रंधा खाद्य जोगाई दियाजिबा नै प्रशासन पक्षरु प्रस्तुति होइछि। आसूची जो वनरेबल एरिया रोची सेटा को मु वीडियो हमारा जिला परिषद प्रेसिडेंट भी अच्छा ब्लॉक चेयरमैन भी अच्छा आम समस्ते एरिया टूर करूँ और लोकों इवैक्यूएशन स्टेटस खाଇବା पीवा स्टेटस सब रिव्यू करा। देखो आम सब साइक्लोन सेल्टर ड्राई फूड मौजूद रखीचु व्यवस्था करूँ जो लोक मैंने राजी हे इवेन रंधा खाद्य भी दिज्व से चाउल डाली सब मौजूद रखाई। गर्भवती महिला मान को कहुई स्थानांतरित करने एवं वयस्क लोक मान कहुई हैंडिक्राफ्ट लोक मान व्यवस्था कराई। जब भाव जीरो कैजुआलिटी हम ताप सब प्रकार बंदोबस्त कराई। बात्या साथी भी कोरोना भी एमती भयंकर आमको लगुच ये सब बात्या भी एबे भी चली आमर केउटजंगा आम केलुणु मुहाण समुद्र पाखे आम गाँ उपस्थित सकाळु आमर प्रशासन ब्लॉक स्तरीय प्रशासन आसिक खाद्य व्यवस्था भी करिसेंती।